जो सामने अपने पिछले पहाड़ी के ऊपर ही राइट वाली अब दिखेगी राइट वाली देगी सामने बिल्कुल ना पीछे गाड़ी आप देख मेरे नाक किसी गाड़ी पे सामने और अब तेरा नीचा नहीं राइट में ये रहा मार्केट ही आओ वो चौड़ी है यार ना ये मकान आ गया ना मकान नीचे भी लग रहा है सही कह रहे हैं सोनी ये ऊपर है फिर नीचे उतरा पहाड़ चढ़े जा रहा है वहाँ देखो यो है वो जो मैं बताया था ना आटा चक्की दबाइए देखा वो हाँ थोड़ी पीछा करके दबा ले इतना दिन गाड़ी चलाते नहीं गाड़ी दबाने ना ही आते दाव दब गई थी अब राइट भाई इतना एकदम क्लियर व्यू आ रहा है देख हाँ भैया हिमाचल में जो है ना आटा चक्की है इनको घराट बोलते हैं ये ऐसा बना के रखते हैं मकान सा इसके नीचे से पहिया वो पंखा घूमता रहता है पानी से कैमरे की पकड़ में नहीं आ रहा वैसे तो दिख रहा है वो और ऊपर चक्की घूमती है तो ये फिर कुछ भी गेहूं जो भी अनाज पीसना होता है ना आटे के लिए उसके पिसाई होती है इसमें ऊपर सेब के बाग हैं जाली से ढक रखे हैं इन्होंने हाँ इतना कोई छिपकली छपकली बढ़ जाएगी क्या मैं ठीक है वीडियो चल रही है 1 मिनट रुक यार गाड़ी आके लिए हम पूछा इतना ओहो चक्की बंद कर रखी है बंद कर रखी है मतलब आजकल ये पहाड़ी भी मॉडर्न हो गया है ये ऊपर से पानी आ रहा है इन्होंने लकड़ी के पट्टे लगा करके ना नाली बना रखी है और फिर ये पानी एक टाइप से इसको पाइप सा बना करके इसके थ्रू फिर गया है इसमें ऊपर इन्होंने ये बना दिया छत डाल करके एक और दरवाजा इसमें उसको बंद कर रखा है इन्होंने तेरा फोन मेरे करना है